टिप ऑफ द डे। तुम लोगों के साथ प्रॉब्लम ये है दैट यू शेयर एवरीथिंग विद एवरीवन। आइडियली दिस शुड नॉट हैपन। आप हर चीज हर इंसान को नहीं बता सकते। इट्स अ सिंपल प्रिंसिपल ऑफ लाइफ। हर चीज नहीं बताई जाती हर इंसान को। फॉर एग्जाम्पल योर गोल्स। तुम्हारे जो गोल्स हैं ये सिर्फ तुम्हें पता होने चाहिए। तुम उन पर कैसे काम कर रहे हो ये तुम्हें पता होना चाहिए। सेकेंड थिंग, योर पर्सनल इनकम। थोड़ा सा पैकेज मिल गया, 15 लाख 20 लाख का पैकेज हो गया, जाकर के जमाने में ढिंडोरा पीट दिया, वहीं से तुम्हारे दुश्मन बनना शुरू हो जाते हैं। Everyone who is on your back is not your follower. You need to realize this thing now. Third, your family problems. तुम्हारे परिवार में क्या चल रहा है, तुम्हारे घर में क्या हो रहा है, ये चीज तुम्हें दुनिया में सबको बताने का जरूरत नहीं है। Keep it simple. Keep it private. You cannot share this with everyone. कोई तुम्हारी मदद करने नहीं आएगा, कोई तुम्हें समझने नहीं आएगा। जो आएगा ज्यादातर लोग तुम्हारे मजे लेने के लिए आएंगे। वो सिचुएशन का मजा लेंगे और चले जाएंगे। नेक्स्ट, योर पर्सनल प्रॉब्लम्स। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो तुमने कभी किसी को नहीं बताना है, योर सीक्रेट ऑफ सक्सेस। जो तुम्हारा सक्सेस का सीक्रेट है, नेवर एवर शेयर इट विथ एनीवन। And there is a reason behind this. If you share it with anyone, obviously that person will try to imitate what you did. अब अगर उसको सक्सेस मिल गई then it's fine. लेकिन अगर उसको सक्सेस नहीं मिला तो वो आपके सक्सेस के सीक्रेट को क्रिटिसाइज करेगा, because he got only the secret of your success, the amount of sacrifices you have made, the amount of efforts you put in achieving that particular success, वो तो उसको पता ही नहीं है, वो तो उसने देखा ही नहीं है। उसने तो सिर्फ सक्सेस का आपसे फॉर्मूला लिया हुआ है। तो ये चीजें आपने किसी को नहीं बतानी। हमेशा याद रखो, योर एक्शन स्पीक्स लाउडर देन योर वर्ड्स। हर चीज मत बोलो, हर किसी से बात मत करो। शेर की खामोशी ज्यादा खतरनाक होती है। Always keep your cards close to your chest. I hope ये बात आपको समझ आए।